महीने मैंने रख छड़िया पहला दो मेरे केस खराब किए तो हूँ कहता भी मैं नहीं रख फिर मैं कहती भी मेरा मैनू हक देन जां मैनू मेरा घर वाला देन जां मैनू मेरा हक देन जे मैनू ना रखिया मैं अपनी जान दे देनी मैं मर जाना ये सिर चढ़ पंजाब विच बहुत सारे लड़कियां शोषण का शिकार होंदियां हन अते सुप्रीम कोर्ट के फैसले आउण तों बाद हुण इह यौन शोषण दिन ब दिन वधदा जा रहा है। ताज़ा मामला है अमृतसर के फतेहपुर इलाके का जिथे एक नौजवान वालों 7 महीने तक एक लड़की दे नाल यौन शोषण करन तों बाद उसनू धोखा दिता गया अते उस लड़की वालों भी हुण उसके घर के बाहर बैठ के धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। पीड़ित कुड़ी का कहना है कि इस नौजवान वालों लगातार उस नाल शारीरिक संबंध बनाए गए सन अते उस नाल विआह करवाउण नूं लैके उसनू झांसा भी दिता गया सी अते हुण इस नौजवान के परिवारिक मैंबर उसनू अपना नहीं रहे इस करके उसके घर के बाहर धरने ते बैठियां। गलबात करदे होए पीड़ित ने कहा कि इस पिछे एक होर नौजवान है जिस वालों उसके प्रेमी नूं नशे का भी आदि बनाया गया सी अते ओह चाहुंदे हन कि इसकी जिंदगी विच ओह कदे ना वसे अते जेकर इस नौजवान ने मेरे नाल विआह नहीं कराया तां मैं खुदकुशी भी कर सकदी हां। गोली गट्टा भी बिकर नहीं लाया नशे ते भी समैक बिकर वेचन दिया गोलियां बिकर वेचन दिया कैप्सूल बिकर वेचन दिया जो कराउन दिया बिकर कराउन दिया बैठे इत्थे मैं कहंदी भी मेरा मैनू हक देन जां मैनू मेरा घर वाला देन जां मैनू मेरा हक देन जे मेनू ना रखिया मैं अपनी जान दे देनी मैं मर जाना जुम्मेवार बिकर ही आ जो कराउंदे बिकर ते पैणा ਇਹੋ ਕਰਾਉਣ ਦੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਮਰਨਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੂਹੇ ਗਾੜੀ ਆਣ ਕੇ ਮਹਿਲਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮਹਿਲਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮਿਲੋਗੇ ਜਾ ਕੇ ਔਰਤਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿੰਗ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਨਿਤਿਨ ਗਿੱਲ ਮਣੀ ਜੈ ਭੀਮ ਤੇ ਜੈ ਸੁਵਿਧਾ ਮਣੀ ਜੀ ਪਿਛਲੇ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਵਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਅੱਜ ਉਹ ਕੁੜੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਸਹੁਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਬੈਠੀ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਔਰ ਕਿੱਦਾਂ ਇਨਸਾਫ ਦਵਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਦੇਖੋ ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ ਅਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਦਾਅਵੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਕਿ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੁਣੀ ਜਾਏਗੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਕਤਲ ਹੋਣ ਲੋਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਲਿਵਿੰਗ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਵਰਤਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਕੋਈ ਵੀ MLA ਔਰ ਇੱਕ ਹੱਕ 'ਚ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ 3-3 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਜਿਹੜੀ ਲਿਵਿੰਗ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਜਾਂ ਕੁੜੀ ਦਾ ਸਰੀਰਿਕ ਸ਼ੋਸ਼ਣ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੀ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰ ਦਿਆ ਜਾਂਦਾ ਮੁੰਡੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਹ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਲਗਾ ਲਓ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਕੋਰਟ 'ਚ ਕੇਸ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ 2-3 ਮਸਲੇ ਫਤਿਹਪੁਰ ਚੌਂਕ 'ਚ ਫਤਿਹਪੁਰ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਆਏ ਅਤੇ ਮੈਂ ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਧੀਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ 3-3 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਪਠਾਣੇ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਲਿਵਿੰਗ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਵਰਤਿਆ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਰਿਜ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਮੁੰਡਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮੈਰਿਜ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣੀ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਲੱਗਦੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੋਰਟ 'ਚ ਕੇਸ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਕੁੜੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕੋਰਟ 'ਚ ਕੇਸ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਲਗਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਨਾਲ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਅੰਸਰ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਇਨ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਅਤੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰੱਖਦੇ ਪਏ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲੜਕਾ ਵਾ ਜੋ ਨਸ਼ੇ ਵੀ ਕਰਦਾ ਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲੜਕਾ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਨਸ਼ੇ 'ਤੇ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਵਾ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਉਸ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈਗਾ ਔਰ ਇਹ ਸਹਿਯੋਗ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਇਕੱਲੀ ਉਹ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਜਾ ਕੇ ਸਾਥ ਕਰਿਆ ਸੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਧੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਧੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਰਗ ਕੋਈ ਜਾਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਧੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਮਾਜ ਦੀਆਂ 50% ਜਨਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈਗੇ ਆ ਅਤੇ ਮਣੀ ਗਿੱਲ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਵੀ ਬਣਦਾ ਹੋਏਗਾ
जो उरे नाल जाके बैठना पवेगा उन्होंने घर के बहर ज थाने बहर मुजहरे करने पैणगे ज भंडारी पुल से बहना पवेगा जो चौंक घेरना पवेगा 100% घेरांगे कभी भी किसी धी नूं इंसाफ तो वांझा नहीं रखा जाएगा वो पंजाब नहीं बनाया जाएगा जिहड़ा पंजाब भगवंत जिहड़ा पंजाब धीआं दा शोषण करे वो पंजाब कभी नहीं बनन देवांगे पंजाब हरिया भरिया रहेगा खुशहाली भरा रहेगा तो जिहड़ा लिविंग रिलेशन का एक जिहड़ा सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कढ़िया होया कि लिविंग रिलेशन दे ऑर्डर कढ़ा के तुसीं रह सकदे हो वो मेरी मानयोग सुप्रीम कोर्ट नूं बेनती आ कि उस दे उत्ते गौर किया जाए साडी पंजाब दी पूरे इंडिया की सभ्यता के खिलाफ हैगा और उन्हां दो घर जिहड़े तबाह हुंदे आ एक जिहड़ी जनानी किसी बंदे नाल रह रही आ ते एक दूसरी जिहड़ी रिलेशन बना रही आ दोनों के घर तबाह हुंदे आ इस ऑर्डर के उत्ते कितना कितने सोचा जाए देखो जी जो कोई गरीब परिवार के किसी धी का शरीरिक शोषण हो जाए गरीब परिवार को पैसा तो नहीं होंगे इज्जत होंगी जे कि इज्जत भी लुट ले तो भाजी वो मरण की तादाद से आप ही आ जाता है तो जे किसी धी ने इस तरह का बयान दिता आ धी को आप पूरा हौसला देवे आप तेरे नाल खड़े हाँ तेन इंसाफ दवावे जो तेरे ना विह करे नहीं तो उस लाखा के पिछे हो इस तो बाद कोई भी तीसरा राय नहीं हैगी कि सोच जाए जाता कुड़ी ना विह कर लो जो उस मुंडे नू सलाखा के पिछे भेज दो उसकी भांति जी पनिशमेंट उन्होंने मिले तो जो पता लगे कि आम आदमी पार्टी की सरकार आम हका है देखो जी चौंकी दे विचो जिहड़ा राजीनामा होया वो राजीनामे की कॉपी भी ले जाएगी लेकिन राजीनामा जो हो जाता है लेकिन उत्तों ही इतने कोई चौंकी इंचार्ज वालों ही कराया गया होगा नाल कोई रिंकू जी है डिश फतेहपुर के रिंकू जी उन्होंने इन्हों का राजीनामा करवाया सी गवाह ने मौजूदा कौंसलर साहब इतों के गवाह ने फतेहपुर के उन्होंने भी कहा कि कुड़ी का जिहड़ा विआह किया जाए लेकिन प्रशासन ना मिल के जिहड़ा वो दूसरा परिवार हैगा लड़के वाला परिवार वो किते ना किते इन्हां नाल हेयर एंड देयर कर रहा 420 कर रहा मेरी मानयोग सीपी साहब नूं बेनती आ कि इस कुड़ी नूं इंसाफ दवाया जावे तां जो पता लग सके कि डीजी रैंक का कोई अफसर अमृतसर च आया वा ते वह धीआं दे हक दे विच हैगा भाजी की नाम है तुहाडा जी हाँ जी रिंकू भाजी रिंकू जी एक तुहाडे इलाके दे विच एक कुड़ी जिहड़ी अपने किसी घर दे बाहर बैठी हुई है की मसला की है जी उहदा सारा ओह भाजी ओह कुड़ी करन उहदा नां आ इत्थों फतेहपुर दी आ ओह इह भाजी अज तों साल ही हो चल्लिया होणा जी ये मुंडा कुड़ी नूं लै गया ही फिर उन्हें चौंकी तलाह दी उसके माँ प्यो ने तो जो चौंकी फिर रे राजीनामा होया ही अं गए हाँ उत्थे कि मुंडे ने आख्या इन्होंने परिवार ने भी यह विआह कराऊगा मुंडा तो बाद मुंडा फिर इनू कुड़ी नूं लेके 8-9 महीने रहा तो बाद च इन्हें विआह नहीं कराया जिहड़ा कुड़ी आंदी भी मेरा विआह नहीं होया कराया नहीं इन्हें लालच दिता हाँ जी भाजी हूँ आई कुड़ी आ एक दिन अगे भी आई तो दिन मिलया नहीं हाँ तो अज कुड़ी ने मैनू आन के इतने घर आई हाँ जी तेनू ना लेके मसला भाजी यो ही कुड़ी हूँ यो आँदी भी विह करवा ये जो मुंडे ने भाजी साल उन्होंने रख छड़िया लागे उत्थे रूपा कोई लागे उत्ते घर उत्थे किराए तो रेंदे रहे कुड़ी मुंडा लागे पिंड जे तो भाजी सारे पिंड नूं पता जो कल्ला बच्चा बच्चा आखूगा भी मुंडे ने कुड़ी नूं खड़िया ही कौंसल साहब साढ़े मौजूदा कौंसल आ इत्थे वो भी नाल ही आडे उत्थे सांभल भाजी जो सानू कुड़ी आखूगी जिथे लोड़ पौगी सच की आवाज तो देनी पू झूठ थोड़ा अं बोलेंगे अं भी धियां भैणा वाले अं थोड़ा कहना भी हूँ यहोजा काम हो जाए हाँ जी बच्चा ही आखूगा जी।